मेरे पास एक ब्लूटूथ स्पीकर आया है। इसमें जो प्रॉब्लम है कि टी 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 आवाज़ करता है। चलिए इसे ऑन करते हैं। देखिए तभी टी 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 की आवाज़ करते ही रहता है, बजता नहीं है। कनेक्ट भी हो जाएगा कि टी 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 करते रहेगा। देखिए कनेक्ट कर रहे हैं, ये कनेक्ट हो गया। तब भी टी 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 करते रहेगा, बजेगा नहीं। चलिए कोई म्यूजिक प्ले करते हैं। देखिए गाना चल रहा है लेकिन ये बज नहीं रहा है। जैसे ही पावर बटन को दबाएंगे तो ये बजेगा। देखिए बज रहा है, बंद हो गया। देखिए जैसे दबाते रहेंगे तो बजेगा, नहीं तो बंद हो जाएगा। ये टी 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 आवाज़ करते रहेगा। देखिए बंद हो गया। ज़्यादा पावर बटन ज़्यादा दबाइएगा तो बंद हो जाएगा। चलिए फिर से ऑन करते हैं। देखिए ऑन हो गया। तभी टी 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 आवाज़ करते ही रहेगा। ये कनेक्ट हो गया, बजने लगा, लेकिन ये आवाज़ नहीं देगा। टी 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 करते रहेगा। इसे दबाते रहेंगे तो बजेगा, नहीं तो नहीं बजेगा। इसे रिपेयर करेंगे बहुत ही आसानी तरीक़ा से। बंद करते हैं, फटाफट से इसे खोल लेते हैं। तब तक आप वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन दबाना भूले, ऑल पर सेलेक्ट करें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। चलिए इसे फटाफट से खोल लेते हैं। वीडियो की तरफ फास्ट फॉरवर्ड कर दिए हैं। देखिए खुल गया। जो मशीन है इसे बाहर करेंगे। इसे खोल लेते हैं। देखिए प्रॉब्लम होता है, इससे बच्चा से नहीं बर्मखल आवाज़ बढ़ाते रहता है, आवाज़ बढ़ाते रहता है। बार बार बटन टिपेगा बस ख़राब हो जाएगा। जो सोल्डरिंग होता है वो छोड़ देता है। इसी को आज रिपेयर करेंगे। वीडियो पसंद है तो लाइक जरूर कीजिएगा। देखिए बोर्ड निकल गया। चलिए इसे ऑन करेंगे। देखिए ऑन तो हो गया, लेकिन देखिए टी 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 आवाज़ करेगा। इस तरह से शॉर्ट करेंगे तो ये बजने लगेगा, नहीं तो ये नहीं बजेगा। इसी तरह से हल्के हल्के दबाएंगे तो बजेगा, नहीं तो नहीं बजेगा। देखिए इसी प्रकार से इसमें दिक्कत है। इस तरह से टच कीजिएगा तो बजेगा, नहीं तो नहीं बजेगा। इस तरह से देखिए बजेगा, नहीं तो नहीं बजेगा। देखिए टच करने में बज रहा है, नहीं तो नहीं बजेगा। इस तरह दबाते रहेगा तो बजेगा, नहीं तो नहीं बजेगा। इसका जो ये कारण है, जो बच्चा सब जो है ना बटन को बार बार प्रेस करता है, इसी कारण से खराब हो जाता है। देखिए टी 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 करते रहेगा। देखिए इस तरह से करने पर बजेगा, नहीं तो नहीं बजेगा। देखिए इस सब पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। ये जो देखिए इस पे ये प्लस वाला जो है ना, जो आवाज़ बढ़ाने पर टी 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 करता है, इस पे ज़्यादातर दिक्कत आता है।
देखिए 2 चीज़ पर सोल्डिंग कीजिएगा, एक पावर ऑन बटन पर, एक वॉल्यूम पर प्लस वाले बटन पर। इस पे सोल्डिंग कर देंगे, बस बजने लगेगा। देखते रहिए आप वीडियो के। ये देखिए हो गया सही, बजने लगा। फिर से इसी प्रकार थोड़ा और बढ़िया सोल्डिंग कर देते हैं। चलिए आपको सुना देते बजा कर। ये कितना बढ़िया बज रहा है कि यहाँ 2 ही पे सोल्डिंग करने का बजने लगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। देखिए आवाज़ बढ़ाने पर टी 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 करेगा, नहीं तो अब नहीं करेगा, क्योंकि जो ये सोल्डरिंग होता है छोड़ देता है, इसी कारण से इस प्रकार से टी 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 का प्रॉब्लम हो जाता है। देखिए बज रहा है कितना बढ़िया से, कोई भी दिक्कत नहीं है। मेरी कुछ नहीं की, बस सोल्डरिंग कर दिए है, बस सही हो गया है। थोड़ा और बढ़िया सोल्डरिंग कर लेते हैं इस सब को। देखिए कितना बढ़िया से बज रहा है। चलिए इसे ऑफ और करके दिखाए थे, फिर से दोबारा ऑफ ऑन करके। ये देखिए ऑफ हो गया, फिर से ऑन करेंगे। देखिए ऑन हो गया। कनेक्ट होके अपने आप बजने लगेगा, जिसे ब्लूटूथ कनेक्ट है पहले से तो बजेगा। देखिए कितना बढ़िया बज रहा है, अब कोई भी दिक्कत नहीं, थोड़ा भी टी टी नहीं कर रहा है, क्योंकि जो वॉल्यूम के बटन रहता है, इस आवाज़ बढ़ाने पर टी टी करने लगा, आवाज़ पूरा फुल हो गया। इसी प्रकार से दिक्कत कर रहा था, सोल्डिंग कर दिया, सही हो गया। देखिए बज रहा है। लेकिन यहीं पे दोनों को सोल्डिंग किए हैं, बस सही हो गया है। थोड़ा और बढ़िया से कर देते हैं, क्योंकि दोबारा फिर से दिक्कत ना आए, कस्टमर फिर ले आके बोले कि फिर से ख़राब हो गया है। ये जितना मजबूती से काम कर दिए, बढ़ियारी से हो गया। अब चलिए इसे अब बाजा में सेट कर देते हैं। ये कितना अच्छा से बज रहा है। स्पीकर है, एक ही स्पीकर खूब बढ़िया से बज रहा है, इसका आवाज़ खूब मस्त है, धमाका। चलिए इसे फटाफट से कस के फिर आपको दिखाते हैं। देखिए इस तरह से जिस साइड बटन था उसी साइड लगाइएगा। देखिए हो गया। चलिए इसे फटाफट से कर देते हैं। देखिए हो गया। चलिए अब इसे बजा कर दिखा देते हैं। इससे आवाज़ बढ़ गया। कितना बढ़िया से बज रहा है। Welcome to Yudo Music World. Bluetooth is ready to pair. Bluetooth mode connected. ये कितना बढ़िया आवाज़ दे रहा है कि आवाज़ थोड़ा भी कम ही है। वीडियो लास्ट तक देखने के बहुत बहुत धन्यवाद।